सुपर कोयडा की कप्तान, प्लीज वेलकम सना। आ जाइए भाई, तालियों से इस्तकबाल करेंगे सना का। सीधी सादी खुशी है सुपर। हेलो, कैसी मिजाज है? अस्सलाम वालेकुम सना, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक। सना, आज क्या लगता है इस आदमी को आज आप हराएंगी या आप नहीं हराएंगी? अच्छा, वैसे मैं जब भी इनके साथ खेलती हूँ, हम लोग कितने सालों से खेल रहे हैं, मैं हमेशा वेट करती हूँ उनके साथ मेरा मैच कब हो, क्योंकि हम लोग सिर्फ एंजॉय करने के लिए आते हैं एक दूसरे। ये अच्छी बात है। तो आज पब्लिक भी आपके साथ एंजॉय करेगी, क्योंकि हम भी आपके साथ एंजॉय